सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। आई होप सब बढ़िया हो गए। तो यार बहुत दिनों बाद एक ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ आज, क्योंकि बहुत टाइम हो गया ब्लॉग नहीं डाला है। कुछ बिजी चल रहा था शेड्यूल, कुछ अपने ही काम थे, तो क्या ही बताएं आपको, धीरे धीरे पता लगता रहेगा ब्लॉग्स में। तो आज आए हैं अपनी स्नाइपर को लेके। ये घड़ी अपनी स्नाइपर, इसमें डलवाएंगे भाई। कुछ न्यू मॉडिफिकेशंस करवाई थी, वो डाल नहीं पाया, बहुत दिक्कतें भी आ गई थी भाई बाइक में। और अब डलवाने जा रहे हैं एग्जॉस्ट इसमें, तो अभी दिखाते हैं कौन से डलवा रहे हैं, कैसे डलवा रहे हैं। तो अभी आया था मैं अपने भैया के पास, आपको उनसे भी मिलाऊंगा। ये रे भैया आगे हमारे अमरिंदर भैया। तो अभी देखते हैं भाई, सारी देखते हैं क्या पूरी बाइक वगैरह खोलेंगे, चेक करेंगे। गुरसेवक भी है, RRP भी है, देखते हैं कौन सा डलवाना है। जिसकी आवाज़ ज़्यादा बढ़िया होगी वो डलवा लेंगे बस। तो अभी आया हम मोटो एक्सटेंड पे अपने अमरिंदर भैया के पास, जिनके पास यार सारी राइडिंग की एक्सेसरीज मिलती हैं। तो इनको मैंने पहले बता दिया था कि अपनी GT के लिए, स्नाइपर के लिए बढ़िया से एग्जॉस्ट। वो कहते हैं आ जाना, आपको मैं सजेस्ट कर दूँगा। ये कौन सी जा रही है? ए भाई देखो, शोर मचाते हो R15। तो कोई बात नहीं, तो छोटी मोटी है अपनी असली चीज़, तो कैसे चमक रही है। तो पहले इसकी आपको स्टॉक की आवाज़ भी सुनाऊंगा, उसके बाद जो डलवाएंगे उसकी भी सुनाऊंगा, और सिंगल विदाउट एग्जॉस्ट भी सुनाऊंगा। तो बने रहना ऐसे ही भाई। ये भाई हमारा कर रहा है, इसने गलती से हाथ लगा दिया था, इसका हाथ सड़ गया यार। अभी गर्म पड़े हैं, देखो कैसे निकल रही है। ये गल गर्म है क्या? बहुत ज़्यादा इतनी दूर तो चला के आए हैं यार। ये देखो, ये पड़े हैं भाई रेड रूस्टर, ठीक है, और वो पीछे पड़े हैं अपने गुरसेवक। और दोनों चेक करेंगे, गुरसेवक और रेड रूस्टर दोनों चेक करेंगे कौन से इसमें बढ़िया लगते हैं। इसकी बेस बढ़िया है। वैसे मेरी प्रेफरेंस ये है कि मैं रेड रूस्टर डलवाऊँ इसमें, क्योंकि भाई वो रॉकेट ज़्यादा फील देता है, और ऊपर से उसकी क्रैकर्स ही ओपन हो रहे हैं भाई रेड रूस्टर। तो भाई डिसाइड कर लिया कि रेड रूस्टर ही डलवाएंगे। भाई इतना डालेगा। ये देखो एग्जॉस्ट पूरे फुल स्टेनलेस स्टील। ये क्या एग्जॉस्ट है, इसमें क्या क्या देते हैं देखें रेड रूस्टर वाले। एक दूसरा एग्जॉस्ट है, बाकी जो ये इसके ये कवर्स हैं ये देते हैं, कुछ नट बॉल्स हैं, बाकी कीचेन भी दिया है भाई रेड रूस्टर ने। बाकी बस यही है, इस बॉक्स में ही आता है, ज़्यादा कुछ नहीं है। एक साइड का उतार दिया, दूसरी साइड का भी नहीं उतारा। ये देखो भाई, ये ब्रांडिंग रेड रूस्टर परफॉर्मेंस पावर एट प्ले। अभी तो DB किलर के साथ है, प्रॉपर सारी साउंड सुनाएंगे आपको DB किलर के साथ, विदाउट DB किलर, स्टॉक सारी डाल दूंगा मैं। इस साइड भी खोला हुआ है अभी आपको मैं 1 मिनट इसकी विदाउट एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ। 1 मिनट भैया रुकना जरा, थोड़ी थोड़ी। तो ये है इसकी विदाउट एग्जॉस्ट साउंड भाई, फटी हुई आवाज़ आ रही है, बहुत ही बेकार। हाय हाय, बिल्कुल पसंद नहीं है भाई ये चीज़, देखिए जरा, बिल्कुल ही बेकार भाई। क्रैकल्स मार रही है अभी तो ऐसे। फिलहाल बंद कर देते हैं, ये तो भाई को मुश्किल होगी, गर्म हो जाएंगे। एग्जॉस्ट लगने के बाद दिखाएंगे आपको प्रॉपर साउंड। देखते रहो यार, भाई चमक रही है। क्रोम GT, क्रोम एग्जॉस्ट, क्रोम इंजन, सब कुछ क्रोम ही क्रोम। बाकी ये देखो भैया के पास एक और खड़ी है, ये KTM 390 फुली लोडेड। इस पे लग रहे हैं स्पीकर्स। मैं भी सोच रहा हूँ यार स्पीकर्स लगवा लूँ GT पे। बाकी आप कमेंट में बताना कि लगवाने चाहिए कि नहीं लगवाने चाहिए। ये देखिए भाई कितनी लोडेड है, अपनी भी लोड करेंगे धीरे धीरे, सारा कुछ डलवाएंगे इसमें इतना जितना हो सकता है। फर्स्ट एग्जॉस्ट जरूरी है, उसके बाद सारा कुछ करेंगे भाई। अब ब्लॉग भी आते रहेंगे, बने रहना साथ में कॉन्टिनेंटल GT के। बाकी भी आएंगे जैसे जैसे हो सकेगा, तो बाकी कोई चिंता वाली बात नहीं है। तो यार एग्जॉस्ट अपने लग चुके हैं रेड रूस्टर। तो जो अपने सोचा था, जो अपना प्रोग्राम बना, जैसे जो बढ़िया लगे, तो ये देखो ये लग चुके हैं रेड रूस्टर एग्जॉस्ट। रेड रूस्टर परफॉर्मेंस की ब्रांडिंग के साथ स्कैनर, तो दोनों फिट हो चुके हैं, बस थोड़ी बहुत फिटिंग रह गई है। उसके वो कवर रह गए हैं डालने वाले। उसके बाद आपको साउंड सुनाता हूँ कैसे इसकी साउंड आ रही है। ये हमने कल स्लिप ऑन्स लगवाए हैं, फुल सिस्टम नहीं लगवाए। जी यार मस्त लग रही है अपनी बाइक, रॉकेट जैसी फील दे रही है भाई। वो यार स्टॉक वाले बड़े बड़े, ये अंदर को ऊपर से रॉकेट जैसी फीलिंग। ये इसका DB लेकर नट होता है, ये जब निकाल देंगे फिर ये मारेगी भाई रोर। बाकी चेक करो भाई, शेप इसकी बहुत बढ़िया है रेड रूस्टर की। मैंने गुरसेवक भी देखे थे, गुरसेवक भी यार बहुत बड़े बड़े लग रहे थे स्टॉक जैसे ही। तो मुझे यार रेड रूस्टर बेस्ट लगे, तो मैंने यही डलवा लिए। तो भाई लग चुके हैं एग्जॉस्ट रेड रूस्टर, जिसके लिए भाई इतना टाइम इंतज़ार कराया। पूरे 7-8 महीने के बाद डलवाने लगा हूँ। एग्जॉस्ट चेंज, इग्निशन ऑन। तो भाई साहब आवाज़ सुनो अभी। DB किलर निकाल दी हुए हैं इसके, ये बड़े हैं DB किलर, विदाउट DB किलर साउंड है ये। भाई साहब बड़ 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 आवाज़ आ रही है, चेक करो
अपनी खुशी बता नहीं पा रहा वीडियो में मैं। चेक करो जरा साउंड दोबारा से भाई, रैप करियो जरा भैया, रैप करिए भाई। क्रैकल्स हवा आ रही है मेरे पे पूरी। चेक करो जरा, बहुत बढ़िया भाई, बहुत मज़ेदार। क्या ही चीज़ लग रही है। बाकी अभी उड़ाते हुए जाएंगे इसको। ओ भाई क्रैकल्स लिमिटेड एडिशन एफकेन पास कॉन्टिनेंटल GD650। सो यार एग्जॉस्ट अपने लग चुके हैं रेड रूस्टर। तो बाकी हमने ट्राई किए थे गुरसेवक भी और रेड रूस्टर भी, तो मुझे लगा बढ़िया लगे रेड रूस्टर, तो वो लगवा लिया कि इसकी बेसी साउंड। और बाकी आपने पता ही है इसका एक्सपीरियंस। तो मैं आया था मोटो एक्सीडेंट अमरिंदर भैया के पास चंडीगढ़ रोड पे। तो भैया के पास जेन्युइन एसेसरी मिलती है भाई, जिसने लगवाने हो तो वो यहाँ पे आ सकता है। सारे एग्जॉस्ट, सारी एसेसरी, सब कुछ मिलेगा यहाँ पे जो आप चाहते हो। बाकी भैया बताएंगे या कुछ रिव्यूज़। हम अपनी शॉप को कहते हैं डोरेमोन ऑफ बाइकर्स, मतलब यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। सब कुछ मिलेगा, पॉकेट टायर के पास निकाला और दे दिया, जो चाहिए आपको वो मिल जाएगा जेन्युइन रेट्स पे। तो बाइक अपनी रेडी है यार, एग्जॉस्ट लग चुके हैं। तो चलते हैं भाई। ये बेकार से हेलमेट डाल के आया हूँ आज, कुछ हेलमेट घर पे पड़ा है। तो ये देखो, ये अपनी बाइक खड़ी है, तैयार है विद रेड रूस्टर एग्जॉस्ट। चलते हैं यार रैप करते हुए भाई। अभी तो डीबी किलर है, डीबी किलर निकालेंगे घर जाके, क्योंकि रास्ते में खड़े हैं, पुलिस करेगी दिक्कत। तो हम ये चाहते नहीं अभी भाई, नवे डलवाए हैं तो दिक्कत आए। तो उस दिन तो भाई रेड रूस्टर डलवा के आ गया था घर पे, तो टाइम नहीं मिल पाया यार, कुछ ना कहीं चला गया था काम पे, पापा ने कहीं काम भेजा था। तो आज बनाने आए वीडियो, आपको आज साउंड चेक करवाएंगे रेड रूस्टर की जो डलवाए थे। ये चेक करो भाई अपने रेड रूस्टर। पहले आपको पोल स्टार्ट करके दिखाते हैं, चेक करना है। ये नॉर्मल है, ये रैप करता हूँ, फिर साउंड करता हूँ। मज़ा आ गया भाई डलवा के। तो अभी एक स्टेच दिखाते हैं आपको, बढ़िया सी कैसी साउंड है इसकी। मैं जाता हूँ भाई, अपना वीडियो बनाएगा। तो भाई क्या ही मस्त साउंड आ रही है भाई। एक मेन चीज़ है जो इसमें रेड रूस्टर डलवाने के बाद और इसकी जो होती है ना परफॉर्मेंस और पिकअप बढ़ गई है इसकी। तो बाकी आपने रेड रूस्टर की साउंड सुनी ली है। ये विदाउट डीबी किलर थी, डीबी किलर हमने पहले उतार दिया था, तो डीबी किलर का कोई मज़ा नहीं हमें आ रहा था। डीबी किलर के साथ भी साउंड बढ़िया आ रही थी, बट डीबी किलर के विदाउट तो बताइए आपको फिर कैसी साउंड आती है। तो बाकी यही थी वीडियो, बाकी आपको कैसी लगी वीडियो बताना। और यार आंसू आ गए। तो बाकी और वीडियो आती रहेंगी। अब से पहले थोड़ा सा स्टॉप लग गया था। तो बाकी कमेंट में बताना कैसे लगे रेड रूस्टर, और भी ओपिनियन देना कि कौन सी वीडियो डालें। तो बाकी चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो दबा के वीडियो को, और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।